GIB की मशीन है, इसकी PCB बिल्कुल डेड है। ये देखते हैं इसकी PCB को कैसे रिप्लेस करना। यहाँ पे स्क्रू लगा होगा, जहाँ से इसको खोलना है। खोलने के बाद इसकी PCB को खोलना है और इसके सारे जितने भी जक लगे हुए हैं उनको खोलना है। जक खोलने के बाद PCB रिप्लेस कर देनी है और फिर से इसको यहाँ पे फिट कर देना है नई PCB में। और जैसे जैक लगे हुए थे पहले वैसे ही पिन लगा देने हैं। और लगाने के बाद इसको बंद करके फिर इसको पावर ऑन करनी है और इसको स्टार्ट कर देना है। तो हमारी मशीन अभी ओके।